بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. محترم حضرات اور خواتین اسلام، آداب زندگی کا سلسلہ آپ کے سامنے جاری ہے. آج کے درس میں ہم بات کریں گے مسجد جانے کے آداب. کچھ آداب وہ ہیں جن کا تعلق مسجد سے ہے کہ مسجد کا حق ہے، مسجد کا ادب ہے، اور کچھ آداب ایسے ہیں جن کا تعلق مسجد آنے جانے والوں سے ہے، یعنی مسجد آنے جانے والے لوگوں کو کن آداب کا خیال رکھنا چاہیے. ہم بات کر رہے ہیں انہی دوسرے قسم کے آداب کی کہ مسجد آنے جانے والے لوگوں کو کن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے، مسجد کو آتے جاتے کن آداب کا آدمی کو پابند ہونا چاہیے. اس سلسلے میں سب سے پہلا ادب یہی ہے کہ آدمی کو چاہیے کہ مسجد جاتے ہوئے وہ دعا پڑھنا نہ بھولے جو دعا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی سکھلائی ہے. یعنی آدمی گھر سے نکل کر مسجد آ رہا ہے تو راستے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑی اہم دعا سکھلائی ہے، اس دعا کا اہتمام کرنا چاہیے. اور یہ دعا ہے جو ہم اور آپ کو ہر حیثیت سے، ہر جگہ سے نور سے منور کر دیتی. اللہ تعالیٰ کا نور ہمیں حاصل ہوتا ہے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما روایت فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام جب مسجد کے لیے، نماز کے لیے نکلتے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے حجرے سے، اپنے گھر سے نماز کے لیے نکلتے تو آپ یہ دعا پڑھتے، اللہم اجعل فی قلبی نورا، اے اللہ تبارک و تعالی میرے دل میں نور پیدا کر دے، ولسانی نورا وفی لسانی نورا و میری زبان میں بھی نور عطا کر دے، واجعل فی سمعی نورا وفی بصری نورا، میری سماعت میں نور عطا فرما، میری بصارت میں نور عطا فرما، واجعل من خلفی نورا ومن امامی نورا، میرے پیچھے بھی نور ہو، میرے آگے بھی نور ہو، واجعل من فوقی نورا ومن تحتی نورا، اللہم اعطنی نورا، میرے اوپر بھی میرے نیچے بھی، اور اللہم اعطنی نورا، اے اللہ تعالیٰ تو مجھے نور عطا فرما. اس دعا کا مطلب کیا ہے؟ اس دعا کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے نور سے منور کر دے، وہ نور جو مجھے کسی بھی قسم کی تاریکی میں نہ رکھے. کفر ایک تاریکی ہے، شرک تاریکی ہے، نفاق تاریکی ہے، گناہ اور معصیت تاریکی ہے. ایک تو یہ نور ہے جو نور آپ کو کسی بھی قسم کے نقصان سے بچا لے، جیسے اندھیرے میں آدمی کے نقصان کا اندیشہ ہوتا ہے، اس کے مقابلے میں اجالہ اور روشنی آدمی کو بہت زیادہ خیر کمانے کا سبب بنتی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہ نور زینت بھی ہے، نور انسان کی زینت بھی ہے. تو اس دعا کے اندر یہ بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے ہر طرف سے مزین کر دے، ہر طرف سے منور کر دے. تو اس میں حفاظت کی بھی ضمانت ہے، اور اس کے اندر آدمی کو سوارے جانے کی بھی ضمانت ہے. اس میں حفاظت بھی ہے اور اس میں آدمی کا جمال اور خوبصورتی بھی ہے. اتنی عظیم دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے لیے نکل کر جاتے ہوئے پڑھا کرتے تھے. تو پہلا ادب یہ ہے کہ آدمی جب مسجد کے لیے نکلے، اپنے گھر سے مسجد کی طرف آئے تو یہ دعا پڑھتا ہوا آئے کہ یہ دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سکھلائی ہوئی ہے. دوسرا ادب مسجد آنے والے کو اسلامی شریعت یہ سکھاتی ہے کہ مسجد کو آتے ہوئے سکون اور وقار کے ساتھ آدمی کو آنا چاہیے. تیز دوڑتے ہوئے یا بہت زیادہ رفتار کے ساتھ آدمی کو نہیں آنا چاہیے. اب اس کا طریقہ کیا؟ اس کا طریقہ یہی ہے کہ آدمی ذرا وقت سے پہلے اپنے مقام سے نکل جائے. آپ وقت سے ذرا پہلے نکل جائیں گے تو پھر وہ جماعت پانے کے لیے جو جلدی کی جاتی ہے اس سے اپنے آپ کو بچا لیں گے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ادب سکھلایا.
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इदा उकीमतिस सलातु फला तातुहा व अंतुम तसाउन, जब नमाज के लिए इकामत कह दी जाए, नमाज शुरू कर दी जाए, तो तुम दौड़ते हुए न आओ, व तूहा व अंतुम तमशून व अलैकुमुस सकीना, आओ तो इस तरह आओ कि तुम पर सुकून और इत्मीनान हो, आराम से चलकर आ रहे हो। फिर उसके बाद फमा अदरक तुम फसल्लो, जितनी नमाज मिलती है इमाम के साथ पढ़ लो, और जो छूट जाती है इमाम के साथ उसे पूरा कर लो। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखलाया बतलाया है। तो एक अदब ये है कि आदमी को मस्जिद आते जाते हुए इसका ख्याल रखना चाहिए कि वकार और सुकून होना चाहिए, तेज दौड़ते हुए, लोगों को धक्का देते हुए, या ऐसे कि लोग बोले पता नहीं क्या हो गया इसके साथ, पता नहीं इस आदमी को क्यों इतनी जल्दी है, ऐसा ना हो। आदमी नमाज के लिए आए तो सुकून और वकार के साथ आए। और इसके फवाइद की अगर बात करें तो बहुत ज्यादा, उनमें सबसे बड़ा फायदा यह होता है कि आदमी पुरसुकून अंदाज में आके मस्जिद में खड़ा होता है, नमाज में खड़ा होता है, तो उसका फायदा उसे अपनी नमाज में मिलता है। नमाज में यकसुई, नमाज में सुकून, नमाज में दिल जमी, और सबसे बढ़कर यह कि उसके नफ्स में ठहराव होता है और आदमी पूरी तवज्जो के साथ अल्लाह ताला की तरफ मुतवज्जो होकर इबादत कर सकता है। तो एक अदब ये है कि आदमी मस्जिद को आते हुए सुकून और इत्मीनान के साथ आए, भागम भाग तेजी के साथ आना सही नहीं है। तीसरा अदब जो इस्लामी शरीयत हम और आपको सिखाती है वो ये कि मस्जिद में दाखिल होते हुए और नमाज के बाद जब भी मस्जिद से निकलें, दाखिल होते और निकलते वक्त दुआ का एहतमाम करें। यह मस्जिद में दाखिल होने की दुआ, अल्लाहुम्मा इफ्तहली अबवाब रहमतिक, और नमाज से फारिग होने के बाद या मस्जिद से जब भी आदमी वापस निकल रहा है तो निकलने की भी दुआ आदमी पढ़कर निकले। यह अदब इस्लामी शरीयत ने हम और आपको सिखाया है, हम और आपको इस अदब का भी ख्याल रखना चाहिए। एक अदब इस्लामी शरीयत ने यह भी सिखाया है कि मस्जिद में दाखिल होते हुए आदमी को ध्यान रखकर अपना दायां पैर मस्जिद में पहले रखना चाहिए, बाद में बायां पैर रखना चाहिए, और मस्जिद से निकलते हुए बायां पैर पहले बाहर निकालना चाहिए, उसके बाद दायना पैर निकालना चाहिए। यह भी एक अदब है जो इस्लामी शरीयत ने हम और आपको सिखलाया है। तो गोया दाखिल होते हुए दुआ का जैसे एहतमाम आदमी करता है, वैसे ही इसका भी एहतमाम करे कि पूरे शुऊर के साथ मस्जिद में दायां पैर रखे और बायां पैर बाद में रखे, और निकलते वक्त बायां पैर पहले बाहर निकाले, बाद में दायां पैर निकाले। यह भी एक अदब है जो इस्लामी शरीयत ने हम और आपको सिखाया है। एक अदब इस्लामी शरीयत ने हम और आपको यह भी सिखाया है कि मस्जिद में आने वाला इंसान दो रकात तहियतुल मस्जिद पढ़कर ही बैठे, दो रकात तहियतुल मस्जिद नमाज पढ़कर ही बैठे। अलैल में लिखा है अगर आप आए हैं, जमात खड़ी हो गई, आप सीधे जमात में शामिल हो जाएं। अगर आप मस्जिद में आ रहे हैं, आप सुन्नत पढ़ रहे हैं दो रकात, वो आपकी सुन्नत भी हो जाएगी और तहियतुल मस्जिद का बदील भी हो जाएगी, उसकी जगह भी ले लेगी, अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं। लेकिन अगर आप वक्त देख रहे हैं, मस्जिद में दाखिल होकर पहले तहियतुल मस्जिद दो रकात पढ़ लेते हैं, फिर उसके बाद जो मसनून सुन्नतें हैं वो सुन्नतें पढ़ते हैं, फिर उसके बाद नमाज फर्ज जमात जब खड़ी होती है उनके साथ शामिल होते हैं, ये सबसे बेहतर सबसे मुकम्मल शक्ल है। ये हम और आपको याद रखना चाहिए। तो मस्जिद के आदाब में से ये भी है कि आदमी को चाहिए कि मस्जिद में दाखिल हो तो उस वक्त तक न बैठे जब तक दो रकात पढ़ न ले। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इदा दखल अहदुकुमुल मस्जिद, जब तुम्हें से कोई आदमी मस्जिद में दाखिल हो, फला यजलिस हत्ता युसल्ली रकअतैन, तो वह आदमी न बैठे यहां तक कि दो रकात नमाज पढ़ ले। यह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिखाया हुआ एक बड़ा ही अहम अदब है। याद रखें, अगर आप नमाज असर के बाद भी मस्जिद में आते हैं, या नमाज फज्र के बाद तुलुए शम्स सूरज तुलु होने से पहले मस्जिद में दाखिल होते हैं, तो भी यह नमाज पढ़नी चाहिए। असर और मगरिब के बाद जो नफिल नमाज पढ़ने की मुमानात है वह बगैर सबब वाली नमाज है, कि आदमी ऐसे ही नफिल पढ़ने का एहतमाम करे, इससे मना किया। लेकिन कोई सबब हो, जैसे मस्जिद में दाखिल होना एक सबब है, तो सबब वाली नमाज का पढ़ा जाना दुरुस्त है, तो तहियतुल मस्जिद आदमी को पढ़ना चाहिए। इस्लामी शरीयत ने हम और आपको एक अदब यह भी सिखाया है कि मस्जिद में
खरीदो फरोख्त नहीं करनी चाहिए और खरीदो फरोख्त की बातचीत भी नहीं करनी चाहिए। मस्जिद में व्यापार नहीं करना चाहिए और मस्जिद में व्यापार की बातचीत भी नहीं करनी चाहिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात से मना फरमाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात से मना फरमाया कि आदमी मस्जिद में खरीदो फरोख्त की बात करे। अगर कोई जरूरी बात है, कोई आदमी मिल गया है, हाथ पकड़कर आप मस्जिद के इहाते से बाहर चले जाएं। आप अगर मस्जिद का सहन है, बाहर का इलाका है, तो बाहर के इलाके में जाकर जहां नमाज नहीं पढ़ी जाती आमतौर पर, गर्चे पूरा इहाता बड़ा होगा लेकिन जो मस्जिद का इहाता, उससे बाहर जाकर आप बातचीत करें, गुफ्तगू करके फिर चाहे तो मस्जिद में वापस आ जाए। लेकिन मस्जिद में रहते हुए आदमी को तिजारत की बात नहीं करनी चाहिए, लेन देन नहीं करना चाहिए, यहां कोई मामला तिजारत का नहीं होना चाहिए। यह भी मस्जिद का एक अदब है। मस्जिद में आने वाले को इस्लामी शरीयत ने यह भी अदब सिखाया है, यहां किसी गुमशुदा चीज का ऐलान न करे। अब अहले इल्म ने इसकी तफसील बयान की, मैं मुख्तसर आपके सामने जिक्र कर देता हूं कि कोई चीज आदमी की बाहर गुम गई है, मस्जिद में आकर ऐलान करे कि फलां चीज गुम गई है, अगर किसी को मिले तो लाकर मुझे पहुंचा दे, ऐसा नहीं होना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात से मना फरमाया। आमतौर पर लोग यह समझते हैं कि यहां माइक लगा हुआ है, यहां से लोगों तक बात पहुंचाई जा सकती है, और यह भी कहते हैं कि मस्जिद तो एक कम्युनिटी सेंटर की हैसियत है कि एक समाज का मरकज है, यहां से सब कुछ होना चाहिए। नहीं, वो सब कुछ होना चाहिए जिसकी छूट इस्लामी शरीयत ने दी है, लेकिन जिन बातों से इस्लामी शरीयत ने मना किया है, उन बातों को, इस किस्म की बुनियादों को बुनियाद बनाकर हमें मस्जिद में दाखिल नहीं करना चाहिए। तो नबी अलैहिस्सलाम ने एक आदमी को देखा कि एक आदमी मस्जिद में आकर ऐलान कर रहा है कि मेरा फला ऊंट गुम हो गया, अगर किसी ने देखा हो तो मुझे बता दे। नबी अलैहिस्सलाम ने उसे देख कर कहा, ला रद्दा अल्लाहु अलैक, तेरा ऊंट अल्लाह तेरे पास लौटाए ही नहीं। इसलिए कि मस्जिद एक अल्लाह ताला की इबादत की जगह है, यहां बाजार की बातें या बाजार जैसी चीजें इस्लामी शरीयत ने नापसंद की हैं, तो आदमी को इसका भी ख्याल रखना चाहिए कि गुमशुदा चीज का मस्जिद के अंदर ऐलान नहीं करना चाहिए। एक अदब यह भी है कि आदमी मस्जिद में अगर आ रहा है तो इस्लामी शरीयत उसको यह बात सिखाती है कि कच्ची प्याज और लहसुन खाकर न आए। कच्ची प्याज आदमी को खाने में अच्छी लगती है, बाज लोग खास तौर पर मखसूस किस्म की गिजा के साथ कच्ची प्याज खाना पसंद करते हैं। कुछ इलाके तो ऐसे हैं बेचारों को खाना पीना मयसर नहीं, तो अपनी रोटी प्याज के टुकड़ों के साथ खाते हैं, हर दो तरह से, चाहे वो उनकी जरूरत हो, रोटी के साथ खाई जाने वाली जरूरत सालन के तौर पे खाई जाती हो, या फिर ये कि आदमी किसी भी चीज के साथ खाता पीता हो, कच्ची प्याज और कच्चा लहसुन खाकर मस्जिद में आने से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। इसका मतलब ये नहीं है कि कच्ची प्याज लहसुन खा लिया तो मस्जिद आना छोड़ दे। इसका मतलब यूं है कि जब आपको मस्जिद आना है तो नमाज को आने जाने से पहले कच्ची प्याज खाने से परहेज करें। बात को यूं समझें कि जब आपको पता है मुझे अभी 5 मिनट में 10 मिनट में जाना है, अगर आपके खाने की वजह से वो बू प्याज की लहसुन की मस्जिद में आती है तो फिर आपको ऐसी चीज खाने से परहेज करना चाहिए। यहां कुछ नजाकत है, इसको समझने की जरूरत है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी हिकमत बयान करते हुए कहा, फइन्नल मलाइका तअज़्ज़ा मिम्मा यतअज़्ज़ा मिन्हु बनु आदम, कि फरिश्तों को भी उन बातों से तकलीफ होती है जिन बातों से इब्ने आदम यानी इंसानों को तकलीफ होती है। आप और मैं कच्ची प्याज खाकर अगर गुफ्तगू करेंगे, बातचीत करेंगे, तो हमारे मुंह से निकलने वाली बू आसपास के लोगों को परेशान करेगी, गंदा लगेगी, बदबू आएगी मुंह से। तो इसलिए मना किया गया और कहा गया कि इससे फरिश्तों को भी तकलीफ होती है जो मस्जिदों में हाजिर होते हैं, नमाजों में हाजिर होते हैं, तो इन फरिश्तों को भी इस बात से तकलीफ होती है। इसीलिए अल इल्म ने कहा है कि आदमी को चाहिए कि ऐसे करने से परहेज करे। अलबत्ता प्याज खाने के बाद अगर ऐसा कोई एहतमाम हो सकता है कि खाने के बाद उसकी बदबू मर जाए, यानी आदमी आए तो प्याज की बदबू आए नहीं, कच्चे लहसुन की बू आए नहीं, तो फिर ऐसी सूरत में जायज है कि आदमी खा सकता है। इसलिए कि कच्ची प्याज खाकर आने से मना करने की वजह बताई गई कि वो बदबू लोगों को तकलीफ देती है, फरिश्तों को तकलीफ देती है, लेकिन अगर खाने के बाद वो बदबू ही मर जाए तो फिर कोई हर्ज की बात नहीं है। इसीलिए अहले इल्म ने यह बात भी लिखी है
कि प्याज लहसुन अगर आदमी पका हुआ खाता है तो पका हुआ पकी हुई प्याज और पका हुआ लहसुन जो होता है इसकी बू मर जाती है और वो खाने के बाद वो बदबू नहीं आती जो कच्ची कच्ची प्याज और कच्चा लहसुन खाने पे आती, इसलिए पका हुआ खाकर आने में कोई हर्ज की बात नहीं है। तो अदब ये है कि मस्जिद को आते हुए आदमी कच्चा प्याज और लहसुन खाकर ना आए। और इसी की रोशनी में अहले इल्म ने कहा कि जो इल्लत जो सबब बताया गया है उसकी रोशनी में यह बात भी समझ में आती है कि आदमी को चाहिए कि ऐसी कोई भी चीज सिगरेट बीड़ी गुटखा या इसी किस्म की कोई भी चीज कि जिसकी बू दूसरे लोगों को नागवार गुजरती है जो ना पसंदीदा समझी जाती है ऐसी कोई भी चीज इस्तेमाल करके मस्जिद में ना आए, इसलिए कि इससे मुसल्लियों को तो तकलीफ होती ही है साथ में फरिश्ते भी उसकी तकलीफ महसूस करते हैं। इस बात से आदमी को परहेज करना चाहिए। यहां भी यही मतलब है कि अगर बीड़ी सिगरेट पी लिया है तो नमाज को ना आए, यह मतलब नहीं। इसका मतलब यह कि नमाज को तो तुम्हें आना ही है तो आदमी को ऐसी चीजों से परहेज करना चाहिए। एक तो यह कि नाजायज और हराम है, लेकिन मान ले अगर कोई की कोई ऐसी चीज खाता है जो हलाल है, जैसे प्याज लहसुन हलाल है लेकिन उसकी बदबू आ सकती है, तो हलाल होकर भी उस चीज से परहेज करना चाहिए। जब बदबूदार हलाल चीज हराम हलाल चीज बदबूदार हो उसे खाकर आना दुरुस्त नहीं, तो जो नाजायज और हराम हो और बदबूदार हो उसको इस्तेमाल करके आना कैसे दुरुस्त हो सकता है। आदमी को इस अदब का ख्याल रखना चाहिए। इस्लामी शरीयत ने एक बड़ा अहम अदब यह भी बताया है कि आदमी को चाहिए कि अगर वो मस्जिद में है और नमाज के लिए अजान कह दी जाए तो अजान के बाद मस्जिद से नहीं निकलना चाहिए। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु एक मस्जिद में मौजूद थे, एक आदमी को देखा अजान के बाद वो निकल कर गया तो कहा अम्मा हादा फकद असा अबुल कासिम, इस आदमी ने नबी अलैहिस्सलाम की मुखालफत की। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया कि मस्जिद में आप हैं, अजान हो गई है तो उसके बाद आप निकल कर बाहर जाए, इल्ला ही के जरूरत के लिए, वजू के लिए, इस्तिंजा के लिए आप जा रहे हैं और फिर नमाज के लिए वापस आ रहे हैं इस्तिंजा से फारिग होकर जरूरत से तो फिर ठीक है। इसका वजह क्या है? वजह यह है कि नमाज के लिए अजान दे देने का मतलब अब घरों से तिजारत से बाजार से निकलकर मस्जिद आने का मौका है। इस मौके पर आप अजान सुनने के बाद उल्टा जाएं तो इसका मतलब यह हुआ कि अल्लाह ताला की पुकार जो मुअज्जिन की जबानी आप तक पहुंच रही है, बुलाए जाने के वक्त आप निकल कर जा रहे हैं, अल्लाह अपनी रहमत की तरफ अपनी बंदगी की तरफ आपको दावत दे रहा है, आप एक तरह से रुख मोड़ कर जा रहे हैं। इसीलिए अहले इल्म ने लिखा कि आदमी अगर किसी जरूरत के लिए ऐसी जरूरत जैसे इस्तिंजा वजू वगैरह मस्जिद से बाहर निकलता है और फिर दोबारा मस्जिद में दाखिल हो जाता है तो इसमें मुमानात में दाखिल नहीं होगा। तो यह भी एक अदब है कि आदमी को मस्जिद से नहीं निकलना चाहिए। एक अदब यह भी है कि आदमी को मस्जिद को गुजरगाह नहीं बनाना चाहिए, रास्ता नहीं बना लेना चाहिए। कुछ जगह मस्जिदें ऐसी होती हैं कि आदमी मस्जिद के लिए ही आता है फिर निकल जाता है, लेकिन वहीं ऐसा भी होता है कि कुछ मुकामात पर मस्जिद पर से आदमी गुजरता है। क्या मतलब है इसका? बाज अहले इल्म ने इसके दो मतलब बयान किए। एक मतलब तो यह कि आदमी नमाज को मस्जिद तो आए लेकिन नमाज ना पढ़े। जैसे बहुत सारे लोग कर्जदारों को तलाश करते हुए आते हैं, या फिर यह कि किसी जरूरतमंद को तलाश करना है उसके लिए आते हैं, या बहुत सारे लोग मांगने के लिए अपनी किसी जरूरत के लिए आते हैं, मस्जिद को आते हैं नमाज के लिए नहीं दूसरे मकासिद के लिए आते हैं। अहले इल्म ने कहा इसका हदीस का मतलब ही यह है कि मस्जिद को इबादत के लिए आना चाहिए, नमाज के लिए आना चाहिए। आदमी नमाज ना पढ़े, इबादत ना करे, दूसरे किसी मकसद के लिए मस्जिद को बाहर आए, यह उस बात से मना किया जा रहा है। यह बाज अहले इल्म ने मतलब बयान किया। वहीं बाज अहले इल्म ने कहा कि आदमी को चाहिए कि मस्जिद के पास से जब गुजरे तो नमाज पढ़े। नमाज ना पढ़कर सिर्फ रास्ता बना लेना, खासतौर पे मस्जिदें अगर ऐसी हैं कि उनके दरमियान से आदमी इधर से उधर आ जा सकता है तो उसे ममर यानी रास्ता नहीं बना लेना चाहिए। यह भी बाज़ अहले इल्म ने इसका मतलब बयान किया। नबी अलैहिस्सलाम ने यह बात बयान फरमाई कि यह कियामत की निशानियों में से एक निशानी, आदमी को इस बात से परहेज करना चाहिए। एक मसला यह भी है कि मस्जिद में आदमी को बुलंद आवाज से बात नहीं करनी चाहिए। नमाजियों के हो नमाजी हो के ना हो, आदमी को मस्जिद में चीखो पुकार नहीं करनी चाहिए। यह मस्जिद का अदब है कि आदमी चीखो पुकार करने से परहेज करे, आवाजें बुलंद करने से परहेज करे।
हजरत उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हुमा के जमाने में, हजरत उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु के जमाने में आपने देखा मस्जिद नबवी में दो लोग आवाज से गुफ्तगू कर रहे हैं, बुलंद आवाज से गुफ्तगू कर रहे हैं। दोनों को बुलाया, देखा कि वो मदीना के रहायशी नहीं थे, नए लोग थे। अल्लाह के नबी हजरत उमर ने कहा कि अगर मुझे पता होता कि तुम जो है मदीने वाले हो, लऔजअतुकुमा, तो बड़ी सख्त सजा तुम दोनों को देता। तरफअन अस्वातुकुमा फी मस्जिद रसूलिल्लाह, तुम दोनों अल्लाह के नबी की मस्जिद में अपनी आवाजें बुलंद करते हो। हजरत उमर ने डांटा। अहले इल्म ने इसके जिससे जो माना समझा वो ये कि मस्जिदों में आवाजें बुलंद करना, बुलंद आवाज से बात करना, चीखो पुकार करना, ये मना है। इसीलिए ये बात याद रखें कि आदमी मस्जिद में आता है तो अपनी आवाज नीची रखे। मान लें अगर किसी मसले के हल के लिए बैठा है मस्जिद में, कई मरतबा मसाइल का हल मस्जिदों में होता है, वहां ये अदब मलहूज रहना चाहिए कि मैं मस्जिद में बैठा हूं, आवाजें बुलंद नहीं करनी चाहिए, आदमी को इसका ख्याल रखना चाहिए। नए दौर के मसाइल में से एक मसला जो इससे जुड़ता है वो है मोबाइलों का इस्तेमाल। कुछ लोग अपने मोबाइल का रिंगर ऑफ भी नहीं करते हैं और जब बजने लगे मोबाइल उठाते हैं, इत्मीनान से नंबर देखते हैं, फिर उसके बाद गौर करते हैं कि ये कॉल रिसीव करना चाहिए कि नहीं, और उस वक्त तक वो रिंगर बजता चला जाता है। नहीं, ये खिलाफ अदब है, ये मस्जिद के अदब के खिलाफ है। आप मस्जिद में आए, आने से पहले अपना रिंगर बंद रखें मोबाइल का। लेकिन इंसान है, बशरी तकाजे से कभी भूल गए और कोई रिंगर बज गया तो फिर आपको पहली फुर्सत में उसे बंद करना चाहिए। अहले इल्म ने यहां तक लिखा है कि नमाज की हालत में है और अगर ऐसा कुछ बजने लगे तो नमाज की हिफाजत के लिए आप अपना हाथ बढ़ाकर मोबाइल बंद कर दे सकते हैं। ऐसा नहीं कि मोबाइल जेब से निकालें, देखें, देखकर उसके बाद बंद करें। नहीं, यह मस्जिद नमाज में खिलवाड़ है। नहीं, आप नमाज की हालत में अपना हाथ जहां आपका मोबाइल रखा है बढ़ाकर उसे बंद कर दें, ताकि आपकी नमाज, मस्जिद और लोगों की नमाज, सबके अदब का लिहाज हो सके, सबकी हिफाजत हो सके। तो ये जो मोबाइलों का इस्तेमाल नए जमाने के अंदर मस्जिदों में बेधड़क होता है, कभी इसका मोबाइल बज रहा है, कभी उसका बज रहा है, और आवाज भी इतनी ज्यादा, और ज्यादा बुरा तो उस वक्त लगता है जब रिंगर सिर्फ रिंगर ना होकर तरह तरह के म्यूजिक पर मबनी होता है। कई जगह कई लोग तो ऐसे हैं जो गानों के ट्यून रख लेते हैं, बल्कि गाने रख लेते हैं। ये तो इंतहा दर्जे का जो है कि बेअदबी है, इंतहा दर्जे की खिलाफ अदब बात है। इस बात का हम और आपको ख्याल रखना चाहिए। एक अदब यह भी है औरतों से मुताल्लिक, एक अदब यह भी है कि औरत को चाहिए कि मस्जिद को अगर आ रही है तो खुशबू लगा कर ना आए, जेबो जीनत करके ना आए, यानी बन सवर कर ना आए। पाक साफ होना एक अलग मसला है, जाहिर बात है पाक साफ होगी, नमाज के लिए तैयार होगी, वजू वगैरह करके आएगी, यह बिल्कुल ठीक है। जेबो जीनत इससे इजाफी चीज है, इसके बाद और मजीद एक्स्ट्रा चीजें। जेबो जीनत करके मस्जिद नहीं आएगी, खुशबू लगाकर औरत मस्जिद नहीं आएगी, इस बात का भी ख्याल रखना चाहिए। आज के दस में हम लोग अपनी बातों को इसी पर रोक लेते हैं। सुभानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अस्तगफिरुका वअतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।